बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम मिसेस अंजुम नसरीन, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट केमिस्ट्री एट रीजनल पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज साहिवाल। स्टूडेंट्स, यू आर स्टडिंग चैप्टर टू, स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स। टुडे वी विल अटेम्प्ट द एक्सरसाइज ऑफ दिस चैप्टर। Students, in previous lectures you have studied discovery of electron, proton and neutron, Rutherford's atomic model, Bohr's atomic theory, electronic configuration of first 18 elements, isotopes, application and uses of isotopes, teaching objectives of today's lesson are practice of concepts related to structures of atom by attempt multiple choice questions, selection of correct option for MCQs, short answer to questions, long questions. Exercise. Multiple choice question. Choose the correct answer. First, which one of the following result in the discovery of proton? A. Cathode rays, B. Canal rays, C. X-rays, D. Alpha rays. Correct option is B. Canal rays. Number 2. Which one of the following is the most penetrating? A. Protons, B. Electrons, C. Neutrons, D. Alpha particles. Correct option is C. Neutrons. Number 3. The concept of orbit was used by A. J.J. Thomson, B. Rutherford, C. Bohr, D. Planck. Correct option is C. Bohr. Number 4. Which one of the following shell consist of three subshells? A. O shell, B. N shell, C. L shell, D. M shell. Correct option is D. M shell. Number 5. Which radioisotope is used for the diagnosis of a tumor in the body? A. Cobalt 60, B. Iodine 131, C. Strontium 90, D. Phosphorus. Correct option is Iodine 131. Number 6. When uranium 235 breaks up, it produces A. Electrons, B. Neutrons, C. Protons, D. Nothing. Correct option is B. Neutrons. यूरेनियम 235 जब ब्रेकअप होता है तो इससे न्यूट्रॉन रिलीज होते हैं। नंबर 7. द पी सबशेल हैज ए वन ऑर्बिटल, बी टू ऑर्बिटल्स, सी थ्री ऑर्बिटल्स, डी फोर ऑर्बिटल्स। आंसर सी ऑप्शन इज करेक्ट, थ्री ऑर्बिटल्स। नंबर 8.
Deuterium is used to make A. light water, B. heavy water, C. salt water, D. hard water. B option is correct, heavy water. Question 9. The isotope C12 is present in abundance of A. 96.9%, B. 97.6%, C. 99.7%, D. None of these. D option is correct, none of these. Number 10. Who discovered the proton? A. Goldstein, B. J.J. Thomson, C. Niels Bohr, D. Rutherford. Answer A. Goldstein. Students, अब हम short answer question attempt करेंगे. Question 1. What is the nature of charge on cathode rays? Cathode rays carry negative charge because they bend toward positive pole of electric or magnetic field. आप इस फिगर में भी देख रहे हैं, कैथोड रेज जो इलेक्ट्रॉन पर मुश्तमिल हैं, पॉजिटिव पोल ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ बेंड हो रही हैं, जैसे डॉटेड लाइन से आपको नज़र आ रहा है. इसका मतलब है कि इन पर नेगेटिव चार्ज है, इसी वजह से वो पॉजिटिव पोल की तरफ बेंड हुई. क्वेश्चन 2. गिव 5 करैक्टरिस्टिक्स ऑफ कैथोड रेज. फॉलोइंग आर द करैक्टरिस्टिक्स ऑफ कैथोड रेज. 1. दीज रेज ट्रेवल इन स्ट्रेट लाइन परपेंडिकुलर टू द कैथोड. 2. दे कैन कास्ट अ शार्प शेडो ऑफ एन ओपेक ऑब्जेक्ट इफ प्लेस्ड इन देयर पैथ. 3. They raise the temperature of the body on which they fall. 4. They deflected toward positive plate in an electric field. 5. Light is produced when these rays hit the sides of the discharge tube. Question 3. The atomic symbol of a phosphorus ion is given as P-3. How many electrons, proton and neutron are there in the ion? Answer. Atomic number of phosphorus is 15. Mass number is equal to 31. Protons are equal to 15. Neutrons are equal to A minus E. That means 31 minus 15 is equal to 16. जितने के एटम में प्रोटॉन होते हैं उतने ही उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं. लेकिन यहाँ पे सिंबल में आप देख रहे हैं कि माइनस 3 चार्ज है, इसका मतलब है कि इसने 3 इलेक्ट्रॉन गेन भी किए हैं. तो हम 15 में 3 ऐड कर देंगे तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू 18. जब किसी एटम के आउटरमोस्ट शेल में 8 से कम इलेक्ट्रॉन होंगे तो इसका मतलब है कि वो अनस्टेबल है. तो इसको स्टेबिलिटी अटेन करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन लूज करने होंगे या गेन करने होंगे. फास्फोरस के आउटरमोस्ट शेल में 3 इलेक्ट्रॉन कम है तो 5 से 8 इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए वो 3 इलेक्ट्रॉन जब गेन करेगा तो आउटरमोस्ट शेल में भी 8 हो जाएंगे. तो इसके
टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन फिर हो जाएंगे 18। बी व्हाट इज द नेम ऑफ द आयन, इस आयन को हम फॉस्फाइड आयन कहेंगे। सी ड्रॉ द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ द आयन, के शेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, एल में 8 इलेक्ट्रॉन होंगे, एम शेल में भी 8 इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब फॉस्फाइड आयन में आफ्टर गेनिंग 3 इलेक्ट्रॉन एम शेल में भी 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो ऑर्बिटल की फॉर्म में हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस तरह से लिखेंगे 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6। नेम द नोबल गैस विच हैज़ द सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एज द फॉस्फोरस आयन हैज़। फॉस्फोरस आयन को हम फॉस्फाइड आयन कहते हैं। After gaining electron, it adopt electronic configuration of noble gas. The name of noble gas is argon. Argon has the same electronic configuration. Question 4. Differentiate between shell and subshell with example of each. अब आप इस टेबल को देखिए, शेल और सबशेल को कंपेयर किया गया है। शेल आर द मेन एनर्जी लेवल्स दैट इलेक्ट्रॉन्स ऑक्यूपाई। ए शेल कंसिस्ट्स ऑफ सबशेल्स और ऑर्बिटल्स। इस शेल के अंदर ही सबशेल होते हैं, हर एनर्जी लेवल के अंदर सबशेल्स होंगे। शेल्स आर रिप्रेजेंटेड बाय सर्कल्स अराउंड द न्यूक्लियस। Examples of shells of atoms are K, L, M, N, etc. While examples of subshells are S, P, D, and F. Question 5. An element has an atomic number 17. How many electrons are present in K, L, and M shells of the atom? K shell contain 2 electron, L has 8 electron, M shell has 7 electron. Look at this figure. Distribution of electron is also shown in this figure. Question 6. Write down the electronic configuration of aluminium ion. How many electrons present in its outermost shell? Atomic number of aluminium is 13, so it has 13 electron, but after losing 3 electron, it becomes aluminium ion. Now it has 10 electrons and it has falling electronic configuration. K is equal to 2, L is equal to 8, or 1s2, 2s2, 2p6. एल्यूमिनियम जब 3 इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है तो इसका आउटरमोस्ट शेल एल शेल बन जाता है और उसमें 8 इलेक्ट्रॉन होंगे। क्वेश्चन 7. मैग्नीशियम हैज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2a2. ए हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट इन द आउटरमोस्ट शेल? आंसर, 2 electrons are present in the outermost shell. B. In which subshell of outermost shell electrons are present? Electrons are present in the S subshell of the outermost shell. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. इसका मतलब है कि पहला shell भी complete हो गया, second shell भी complete हो गया और जो थर्ड शेल है उसमें 2 इलेक्ट्रॉन जाएंगे। सी व्हाई मैग्नीशियम टेंड टू लूज इलेक्ट्रॉन? आंसर, आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ मैग्नीशियम इज लो, सो इन ऑर्डर टू गेट स्टेबिलिटी इट टेंड्स टू लूज इट्स आउटरमोस्ट 2 इलेक्ट्रॉन। मैग्नीशियम आफ्टर लूजिंग 2 इलेक्ट्रॉन फॉर्म मैग्नीशियम आयन,
जब आउटरमोस्ट शेल किसी एटम का कंप्लीट नहीं होता तो इसका मतलब है कि वो स्टेबल नहीं है, और वो स्टेबिलिटी अटेन करने के लिए अपने या तो इलेक्ट्रॉन लूज करता है या गेन करता है। अगर फोर से कम इलेक्ट्रॉन होंगे तो वो इलेक्ट्रॉन लूज करके स्टेबिलिटी अटेन करेगा। क्वेश्चन 8, व्हाट विल बी द नेचर ऑफ चार्ज ऑन एन एटम व्हेन इट लूजेस एन इलेक्ट्रॉन और व्हेन इट गेन एन इलेक्ट्रॉन? आंसर, व्हेन एन इलेक्ट्रॉन लूजेस एन इलेक्ट्रॉन इट गेट्स पॉजिटिव चार्ज। फॉर एग्जाम्पल, सोडियम बाय लूजिंग इलेक्ट्रॉन फॉर्म सोडियम आयन। जब एक इलेक्ट्रॉन ये लूज करता है तो इस वक्त इसके प्रोटॉन नंबर तो 11 ही रहेंगे, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 10 रह गए हैं, जिसकी वजह से इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया है। व्हेन एन एटम गेन एन इलेक्ट्रॉन इट गेट्स नेगेटिव चार्ज। फॉर एग्जाम्पल, फ्लोरीन एटम व्हेन गेन इलेक्ट्रॉन इट फॉर्म फ्लोराइड आयन। फ्लोरीन के पास 9 इलेक्ट्रॉन और 9 प्रोटॉन हैं। जब ये एक और इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो इसके आउटरमोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, पहले शेल में 2 और लास्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, और इस तरह से ये अपना शेल कंप्लीट करेगा, लेकिन इस तरह से इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि इसने एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया है। क्वेश्चन 9, फॉर व्हाट पर्पस इज यूरेनियम 235 यूज्ड? आंसर, यूरेनियम 235 इज यूज्ड इन न्यूक्लियर रिएक्टर टू प्रोड्यूस एनर्जी विच इज यूज्ड टू कन्वर्ट वाटर इनटू स्टीम इन बॉयलर्स। द स्टीम देन ड्राइव्स द टर्बाइन टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम 235 एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए यूज़ होगा, और इस एनर्जी से वाटर स्टीम में कन्वर्ट होगा, तो ये स्टीम फिर टर्बाइंस को ड्राइव करेगी जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। क्वेश्चन 10, ए पेशेंट हैज गॉइटर, हाउ विल इट बी डिटेक्टेड? आंसर, आइसोटोप्स ऑफ आयोडीन 135 आर यूज्ड फॉर द डायग्नोसिस ऑफ गॉइटर इन थायराइड ग्लैंड। क्वेश्चन 11, गिव थ्री प्रॉपर्टीज ऑफ पॉजिटिव रेज। फॉलोइंग आर द प्रॉपर्टीज ऑफ पॉजिटिव रेज। 1, दीज रेज ट्रेवल इन अ स्ट्रेट लाइन इन अ डायरेक्शन अपोजिट टू कैथोड रेज। 2, the deflection in electric and magnetic field proved these are positively charged. The nature of canal rays depend upon the nature of gas present in the discharge tube. Question 12, what are the defects of Rutherford atomic model? It has following defects. 1, according to classical theory, electrons being the charged particles should release or emit energy continuously, and they should ultimately fall into the nucleus. 2, if the electron emit energy continuously, they should form a continuous spectrum, but in fact line spectrum was observed. Rutherford atomic model mein क्लासिकल थ्योरी को फॉलो किया गया, जिसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन बीइंग चार्ज पार्टिकल एनर्जी रिलीज करेंगे, और अगर वो एनर्जी रिलीज करेंगे तो अल्टीमेटली उनको न्यूक्लियस में फॉल कर जाना चाहिए, लेकिन ऐसा तो नहीं होता। एटम का स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करता है, इसलिए रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल इस पॉइंट को एक्सप्लेन नहीं कर सकता। और दूसरी बात ये कि अगर इलेक्ट्रॉन एनर्जी ओमिट करता है या रिलीज करता है तो उसके रिजल्ट में एक कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम बनना चाहिए, इन रियलिटी लाइन स्पेक्ट्रम ऑब्जर्व किया गया। तो ये भी एक डिफेक्ट था कि लाइन स्पेक्ट्रम को रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल एक्सप्लेन ना कर सका। क्वेश्चन 3,
As long as lepton remain in an orbit, it does not emit or absorb energy. When does it emit or absorb energy? Answer: the energy is emitted or absorbed only when an electron jumps from one orbit to another. According to Bohr atomic theory, electron does not emit or absorb energy, but when it moves from one orbit to another, it emits or absorbs energy. When an electron jumps from lower to higher orbit, it absorbs energy. कि अगर एक इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी से हायर ऑर्बिट में जाएगा तो वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके ही जाएगा. व्हेन इलेक्ट्रॉन जंप्स बैक टू लोअर ऑर्बिट इट रेडिएट एनर्जी, और जब हायर से वापस लोअर ऑर्बिट में आएगा तो फिर उसको वो एनर्जी रिलीज करनी होगी जो इसने एब्जॉर्ब की होगी. नाउ वी अटेम्प्ट सम लॉन्ग क्वेश्चन. क्वेश्चन टू: How was it proved that electrons are fundamental particles of an atom? The nature of cathode rays produced in discharge tube was independent of the nature of the gas present in the discharge tube or material of the cathode. In fact, that cathode rays cast shadow of an opaque object suggested that these are fast moving material particles. They were given the name electrons. Since all the materials produce same type of particles, it means all the materials contain electrons. As we know, materials are composed of atoms. Hence, the electrons are fundamental particles of atoms. जो कैथोड रेज जो डिस्चार्ज ट्यूब में प्रोड्यूस हुई उनकी नेचर इस चीज़ पर डिपेंड नहीं करती कि वो गैस जो इनसाइड डिस्चार्ज ट्यूब यूज़ हुई है वो क्या है या कैथोड का मटेरियल क्या है, ये इस चीज़ पर डिपेंड नहीं करती. और ये भी कि ओपेक ऑब्जेक्ट जो भी रास्ते में पड़ा होगा तो वो उसका शेडो कास्ट करती हैं. इसका मतलब है कि ये कैथोड रेज मटेरियल पार्टिकल्स हैं और इनको इलेक्ट्रॉन का नाम दिया गया. कोई भी गैस यूज़ की जाएगी तब हमेशा यही कैथोड रेज प्रोड्यूस्ड होंगी विच आर कंपोज्ड ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. एंड वी नो दैट मटेरियल्स आर कंपोज्ड ऑफ एटम्स, हेंस इलेक्ट्रॉन्स आर फंडामेंटल पार्टिकल्स ऑफ एटम्स. क्वेश्चन 5: वन ऑफ द पोस्टुलेट ऑफ बोहर्स एटॉमिक मॉडल इज दैट एंगुलर मोमेंटम ऑफ अ मूविंग इलेक्ट्रॉन इज क्वांटाइज्ड. Explain its meaning and calculate the angular momentum of third orbit, n is equal to 3. Each orbit has fixed energy that is quantized. इसका मतलब ये है कि हर orbit की एक fixed energy है. First orbit की energy भी quantized है, second orbit की भी, मतलब हर orbit की energy fixed है. Electron can revolve only in orbit of fixed angular momentum mvr, given as mvr is equal to nh over 2 pi. Electron सिर्फ उस orbit में move कर सकते हैं जिसका fixed angular momentum हो mvr के equal, जो in turn equal है nh over 2 pi. अगर हम m की value 3 रखें और h जो कि प्लैंक्स कांस्टेंट है इसकी वैल्यू 6.63 इंटू 10 रेज टू पावर -31 जूल सेकंड रखें, पाई इज इक्वल टू 3.14, और इन वैल्यूज़ को हम इस इक्वेशन में इंसर्ट कर दें तब हमारे पास ये आंसर आएगा mvr इज इक्वल टू 3.17 इंटू 10 रेज टू पावर -34 kg मीटर स्क्वायर पर सेकेंड. क्वेश्चन 6: हाउ डिड बोहर प्रूव दैट एन एटम कैन एग्जिस्ट? अकॉर्डिंग टू बोहर एटॉमिक मॉडल, एज लॉन्ग एज इलेक्ट्रॉन्स रिमेन इन अ पर्टिकुलर ऑर्बिट इट डज नॉट रेडिएट और एब्जॉर्ब एनर्जी. जब तक इलेक्ट्रॉन एक खास ऑर्बिट में
मौजूद हैं, ना तो वो एनर्जी रेडिएट करेंगे ना ही एब्जॉर्ब करेंगे। द एनर्जी ऑफ अ रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन इज क्वांटाइज्ड एज इट रिवॉल्व ओनली इन द ऑर्बिट ऑफ फिक्स्ड एनर्जी कॉल्ड एनर्जी लेवल एंड एटम कैन रिटेन देयर स्ट्रक्चर। इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट एटम मस्ट एग्जिस्ट। और जब एक इलेक्ट्रॉन एक फिक्स्ड एनर्जी के ऑर्बिट में या एनर्जी लेवल में रिवॉल्व करता है तो वक्त ना तो एनर्जी रेडिएट कर रहा है ना ही एब्जॉर्ब कर रहा है, बल्कि अब वो अपना स्ट्रक्चर रिटेन करता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि एटम एग्जिस्ट करता है। स्टूडेंट्स, वी हैव अटेम्प्टेड द एक्सरसाइज ऑफ सेकेंड चैप्टर। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।